तो ये हमें हाथ से स्टार्ट करके बताएंगे अपनी बाइक। वाह यार क्या बात है। और इसकी सर्विस वगैरह का लाइफ इसकी बाय एयर आई थी, बाय ट्रेन आई थी? नहीं, कोई ट्रेन में आई है। बाकी आएंगे पेट्रोल पंप से और अली भाई अपना एटीएम यूज करेंगे वहाँ पे और डलवा देंगे 1000 रुपए का तेल। ओह माय गॉड, इतना महंगा तेल। तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो मेरा नाम है उमर मलिक, जैसा कि आप सब जानते ही हो। और कल मैं व्लॉग नहीं बना पाया, थोड़ा बीमार था, सेहत ठीक नहीं थी और मैं पूरे दिन उठा काम था, रज़ाई के अंदर ही घुसा हुआ था, फ़ोन चला रहा था, बट व्लॉग बनाने का टाइम नहीं लगा, ऊपर से होश नहीं थी इतनी। तो आज आपके सामने एक और न्यू वीडियो लेके, न्यू व्लॉग लेके आएंगे। तो गाइस टाइम हो रहा है सुबह के 10 बज रहे हैं। आई होप कि आप सब भी ठीक ही होंगे। तो चलते हैं, आज हमें जाना, सबसे पहले बैंक जाना है। बैंक में थोड़ा सा काम है, एटीएम शेटीएम पेटीएम जो कुछ होता है सब कुछ बना देना, आज पूरा सिस्टम हैंग कर देंगे। तो गाइस पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। मुझे लगा नाश्ता रेडी होगा, बट नहीं, ठीक बन रहे हैं अभी। तो साथ में क्या बन रहा है, वो फेवरेट चीज़ बन रही है आज, तो मेरी तो फेवरेट है ये। कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी करो और हमें नाश्ता करो, फिर हमें जाना सीधा बैंक यहाँ से। तो गाइस तुम्हारे भाई की सेहत ख़राब होते जा रही है, जैसे जैसे बाहर ठंड बढ़ रही है वैसे वैसे तुम्हारे भाई की सेहत भी ख़राब है। ये अली भाई का शुक्रिया, थैंक यू, उन्होंने मुझे गर्म पानी ला के दिया। बोल रहा कहवा है, ये तो पानी है पानी ला के दिया और बोल रहा कहवा है, इतना तेज़ है ना, गर्म पानी ला के दिया। तो गाइस कहीं भी जाने का मन नहीं कर रहा कल की तरह, पर काम है तो जाना पड़ेगा, कोई बात नहीं, सर पे हाथ रख के चल पड़ेंगे। गाइस ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, खाना शाना खा लेते हैं। देख सकते हो फ्री फायर चल रही है इन दोनों की। ये ग्रेनेड में बन जाती है, ग्रेनेड ये नहीं देख सकते हो आप। गाइस हम रेडी हैं अब जाने के लिए। अब मैं और अली भाई सीधा यहाँ से निकलेंगे बैंक, और वहाँ से जो भी काम है, छोटा मोटा काम है अपना, पेटीएम शेटीएम एटीएम जो भी है, जल्दी जल्दी करके ओके रिपोर्ट हो के हम वापस आते हैं घर को। आए नए कपड़े डाल लिए अली भाई ने हैं। तो गाइज मैं और अली भाई निकल चुके हैं घर से, हमें सीधा जाना था बैंक, बट गाड़ी में तेल नहीं था और हम पहले तेल डलवा के आएंगे पेट्रोल पंप से, और अली भाई अपना एटीएम यूज़ करेंगे वहाँ पे और डलवा देंगे 1000 रुपये का तेल। ओह माय गॉड, इतना महंगा तेल। तो गाइज पेट्रोल पंप पर पहुँच चुके हैं। अली भाई कितने का तेल डलवाना है? 500 का? नहीं यार, वीडियो की तो वैसे ही वैल्यू नहीं होती चोरी है। ये क्या चोरी देखा तो गाइज यहाँ से हम सीधा निकलेंगे और जाएंगे बैंक। टाइम हो गया 3:45। तो अली भाई दे दो पैसे फिर। अंकल देना उनको क्या? आज अली भाई यार बहुत अमीर निकला, क्या बात है यार, वाह भाई, आप हमारे साथ ही आना हमेशा फिर तो गाइज हम बैंक गए थे, जो 3-4 साल पहले अकाउंट खुलवाया था आपके भाई ने, तो वो अकाउंट बंद हो गया। तो क्या कहते हैं, वो कह रहे हैं कि कल आओ, अकाउंट पहले अपना आके दोबारा खुलवाओ, उसके बाद फिर अपने जो एटीएम शेटीएम है पेटीएम है वो बनाओ। तो वहाँ जाम था बहुत ज़्यादा, तो गाड़ी लगाने की भी जगह नहीं मिली, जल्दी जल्दी फ़ोन ही किया अंदर। तो एक बंदे को पूछा, शोर मत करो यार, तो एक ही बंदे को पूछा वहाँ पे, तो वो कहता है ऐसे ऐसे बात है। मैंने कहा चलो ठीक है। तो अब कल जाएंगे वहाँ पे, अभी पहुँच गए हम घर के बाहर। अब जाएंगे घर, जाके पेट पूजा करेंगे, उसके बाद की थी लेकिन काफ़ी टाइम हो गया, तो उसके बाद फिर आपसे मिलते हैं। अली भाई को तो बड़ी भूख लगती है ना, चलो ठीक है, उसके बाद फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, ध्यान रखो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो यार, व्यू नहीं बढ़ रहे यार, वीडियो को कोई सपोर्ट नहीं कर रहे हो यार, अब क्या बात है यार गाइस, करो यार सपोर्ट यार अपने भाई को, मैं भी आपका भाई हूँ। तो मिलते हैं फिर आपको थोड़ी देर के बाद, तब तक के लिए। तो गाइस हम पहुँच चुके हैं अपने भाई हेनरी के पास, हेनरी ब्रो के पास, और चलते हैं नीचे तक गेड़ी मारने। आज चाचू ने भी सीखे वीखे लगाई हुई है, यहाँ पे दिखाते हैं हम आपको नज़ारे। ये देखो अभी बंदे हाथ सेक रहे हैं, अभी पूरा सिस्टम है, ओके रिपोर्ट करना है काम, आज यहीं से कमाई करनी है
तो गाइस हम जा रहे हैं इस टाइम ऊपर पहाड़ी पे वीडियो बनाने जा रहे हैं, क्योंकि मौसम बहुत प्यारा है यार इस टाइम पे, और ठंड बहुत लग रही है उस्मान को, और आगे भी अपने फ्रेंड चल रहे हैं यार दोस्त। तो चलते हैं सीधा, फिर मिलते हैं आपको आगे जाके, तब तक के लिए। तो गाइस ये मेरे फ्रेंड की बाइक है, आज आपको इसके बारे में बताते हैं। देख सकते हो आप, हबी ब्रेक वाला बुलेट है। राइट साइड इसको क्या होते हैं, गियर होते हैं, और लेफ्ट साइड इसकी ब्रेक होती है। तो इसके बारे में थोड़ा बताओगे? पास आगे बताओ। 2003 मॉडल है ये। 2003। 2003 हाँ 2003 मॉडल है, और लेफ्ट साइड इसकी ब्रेक होती है, राइट साइड गियर होते हैं इसके। ठीक। तो अब हम आपको इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे हाथ से। हाँ हाथ से स्टार्ट करोगे? हाथ से। तो ये हमें हाथ से स्टार्ट करके बताएंगे अपनी बाइक। वाह यार क्या बात है। और इसकी सर्विस वगैरह का, लाइफ इसकी सर्विस हो जाती है ना? मेड इन इंग्लैंड है ये? अच्छा, इंग्लैंड से लॉन्च हुई थी, तो यहाँ पे जम्मू में आई थी, अब ये बंद हो चुकी तो है। आपके पास इसको कितना टाइम हो गया वैसे? मेरे पास आज 4 years हो गए। बाय एयर आई थी, बाय ट्रेन आई थी? बाई ईयर हाँ नहीं, कोई ट्रेन में आई है, यहीं पे जम्मू में थी। हाँ। ये जम्मू में इसका कंपनी थी, लेकिन 2010 में इसकी बंद हो गई थी कंपनी। अच्छा 2010 में इसकी कंपनी बंद हो गई थी। अच्छा, फिर आई कैसे थी वहाँ से, ज़रा हमें ये इतना तो बताओ। अंग्रेजों ने यहाँ लाई थी ये अपने टाइम? अच्छा, फिर आपने खरीद ली, मतलब परचेज कर ली उनसे, है ना? अच्छा, देख सकते हो कंडीशन ओके है। तो बेचने का है कोई मूड या कोई प्लान नहीं अभी? कोई नहीं मूड है, ऐसा मूड होगा तो बताएंगे जरूर इंशाल्लाह। तो बता देना। वैसे बड़ी अच्छी बाइक है, मुझे भी पसंद है बहुत ज़्यादा ये बाइक। हेलो, देख सकते हो। ये भाई है हमारे फ्रेंड है, तो जिनकी ये बाइक है, और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। इनको मैं बोल रहा हूँ दे दो, लेकिन मान के राजी नहीं है। भाई बोलते आप ही हैं की बाइक है यार, आप ही रखो, ऐसी कौन सी बात है यार। ऑन कैमरा भाई ऐसी बात मत करा करो कार्ड यार। खेल रहे हो। तो मिलते रहेंगे, दोबारा भी आते रहोगे हमारे साथ। इंशाल्लाह जरूर। तो सोचेंगे हम कहीं बाइक शाइक का राइड शाइड करेंगे किस दिन, है इंशाल्लाह, जब जाएंगे आप कहीं। बोलें भाई। बिल्कुल निकलेंगे हैं। इंशाल्लाह। मिलते हैं फिर गाइज आपको आगे। तो गाइज अभी हम वे मॉल के सामने बिल्कुल, और इतना ज़्यादा यहाँ पे रश है ना कि मैं क्या बताऊँ आपको। तो उधमपुर से अपने गेस्ट आ रहे थे, उनको लेने जाना था, तो चलते हैं उनको लेने, फिर दिखाते हैं आपको आगे क्या सीन रहता है। आते हैं उनको लेके, बट ये जाम मुझे नहीं लग रहा कि आज मैं पहुँचूँगा घर वापस उनको लेके और व्लॉग डालूँगा। जिस हिसाब का जाम है दिखाता हूँ आपको मैं, देखो मिलते हैं आपसे।